बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल इंस्पायरन 15 है, 3451 मॉडल नंबर है इसका 3451। ठीक है, इसके अंदर हम आज जो है ना SSD लगवाएंगे। SSD अपग्रेड जो है ना हम करेंगे इसके अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका ये जो बैक पैनल है, डी पैनल, सबसे पहले ये ओपन करेंगे। तो ओपन करके तो इसके अंदर SSD जो है ना वो हम डिसेबल करेंगे। साथ ही इसको ओपन करने का, डिसेबल करने का जो है ना वो तरीका आपको बताएंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ये बिस्मिल्लाह। अभी ये इसका कीबोर्ड है, कीबोर्ड्स के ये लॉक्स हैं इसके। ये लॉक्स पहले ओपन कर लेंगे हम ओपनर से। ठीक है, उसके बाद जो है ना ये कीबोर्ड ओपन करेंगे हम। ठीक है, ये कंप्लीट जो है ना लॉक आपने ओपन कर लेंगे पहले। ओपन करके तो फिर ये बिस्मिल्लाह ये कीबोर्ड आपने उतार लेना, इसका जैक वगैरह उतार के। तो ये इसका स्क्रू है सी पैनल के ऊपर, स्क्रू आपने ओपन करके ये स्ट्रिप वगैरह उतार के। ठीक है, तो फिर बैक कवर जो है ना हम इसका ओपन करेंगे जी। बिस्मिल्लाह। अभी इसकी ये बैटरी वगैरह ओपन कर लेंगे सबसे पहले। ठीक है, उसके बाद ये इसके स्क्रू वगैरह हैं कंप्लीट डी पैनल के, ये मुकम्मल स्क्रू ओपन कर लेंगे। इसके स्क्रू ओपन करके तो ये जो डी पैनल है इसका, ये डी पैनल जो है ना हम ओपन कर लेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये मुकम्मल स्क्रू इसके जो है ना ओपन करके हम तो ये डी पैनल जो है ना ये निकाल लेंगे जी। बिस्मिल्लाह। ये मुकम्मल इसके स्क्रू वगैरह ओपन हो गए हैं। ठीक है, तो ये DVD वगैरह बाहर निकाल ली है, मुकम्मल इसके स्क्रू वगैरह ओपन हो गए हैं। तो अब इसका ये बैक पैनल जो है डी पैनल, इसको ओपन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, ये बैक डी पैनल ओपन हो गया। ठीक है, तो अब इसकी ये मेन हार्ड लगी हुई है, ये हार्ड उतार के तो इसके अंदर जो है ना वो फिर SSD लगाएंगे, तो कि इसकी जो स्पीड है वो जो है ना बूस्ट हो सके। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रू है इसके, ये स्क्रू वगैरह ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये अभी इसका हार्ड जो है ना उतार देंगे, नॉर्मल हार्ड जो है इसकी ये बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, अब इसके अंदर SSD जो है ना वो प्लग इन करेंगे। SSD लगा कर तो फिर इसको दोबारा पैकिंग करते हैं जी। बिस्मिल्लाह। ये 128 GB की SSD इसके अंदर आप जो है ना लगाएंगे। ठीक है, ये मुकम्मल इसकी फिटिंग वगैरह करके, ठीक है, जैक वगैरह लगा के तो उसको फिट करते हैं।